आपको 3-4 अमरूद के पत्ता ले लेना है, अदरक थोड़ा सा ले लेना है, दालचीनी आपको 1 टुकड़ा ले लेना है, लौंग 2 से 3 ले लेना है, और क्या बोलते हैं काली मिर्च जो कि मरीच बोलता है 3 से 4 ले लेना है। उसको अच्छी तरह से बुकाट सबको कर देना है। करने के बाद में आधा लीटर पानी, कम से कम आधा लीटर पानी हो, उसको फ्लेम पर रख देना है। फ्लेम पर रखने के बाद में आपको अच्छी तरह से उबाल करना है, कम से कम 250 ग्राम ये पानी जल कर हो जाए। उसके बाद में आपको करना यही है कि मध ले लें। मध उसको फ्लेम पर से उतारने के बाद में गिलास में ढारने के बाद, निकालने के बाद उसमें थोड़ा सा आपको 1 चम्मच शहद या मध डाल लेना है। मध को डालने के बाद आपको रोज़ उसको सुसुम ही 3-4 दिन तक आप डेली पीजिए, सुबह और शाम। इनको बच्चों से इसको दूर रखें।